आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि आप किस प्रकार से जियो साउंड ऐप के अंदर फ्री में जियो ट्यून्स ऐड कर सकते हैं। देख सकते हैं यहाँ पर बिल्कुल सभी ट्यून्स फ्री में दिख रही हैं। आपको कोई भी डिस्क्रिप्शन में म्यूजिक लिंक पर फ्री में क्लिक लगा करने के सकते बाद हैं और आपको इसके कुछ इस अंदर प्रकार सभी से म्यूजिक इंटरफेस आपको फ्री में मिलेंगे, जैसे कि आप स्क्रीन पर देख सकते हैं। तो सबसे पहले आप कुछ नहीं करना, मैं आपको डिस्क्रिप्शन के अंदर लिंक दूंगा। करने के बाद आपका कुछ यहाँ पर दिखेगा नो प्रीव्यू अवेलेबल, इसको यहाँ से आपको डाउनलोड कर लेना है। डाउनलोड पर क्लिक करना है, फिर पैकेज इंस्टॉलर पर क्लिक करना है और फिर जियो साउंड प्रो फ्री ऐप कर फिर से एक बार क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद आपके इस प्रकार से फाइल डाउनलोड होगी, जैसे कि दिखा रहा है ये फाइल लोडेड। अब ये फाइल लोडेड हो चुकी है। देख, डू यू वांट टू इंस्टॉल एंड अपडेट टू दिस एप्लीकेशन, तो आपको इसको इंस्टॉल कर लेना है। देख सकते हो कि सभी के सभी गाने फ्री में आप अपनी कॉलर ट्यून ऐड कर सकते हो। जैसे कि अब मैं कॉलर ट्यून ऐड करने जा रहा हूँ इस वाले गाने की, तो यहाँ पर सेट जियो ट्यून पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद इस पर क्लिक कर देना है और ये ओनली फॉर जियो सिम के लिए अवेलेबल है। इस पर क्लिक करने के बाद आपके फ़ोन में एक मैसेज आएगी और आपके नंबर पे ही देखो ये ट्यून जियो ट्यून सेट हो चुकी है।